अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूँ रायमंड फ़्लाईओवर के पास और यहाँ तकरीबन कुछ ही देर बाद एक साथ 3 ट्रेनें गुज़रने वाली हैं। सबसे पहली ट्रेन है जी खैबर मेल 2 डाउन, और उसके बाद जाफ़र एक्सप्रेस 39 अप, और उसके लास्ट में पाक बिज़नेस 33 अप, जो कि कुछ ही देर में यहाँ से गुज़रने वाली हैं। आज डेट है जी 21 दिसंबर 2022 और कल 22 दिसंबर 2022 को फ़रीद एक्सप्रेस वापस बहाल होने जा रही है, जिसका हम ट्रैवल भी करेंगे और आपको मज़ीद बताएंगे। अभी चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ये जी सामने से आ रही है खैबर मेल 2 डाउन, जो कि अभी अभी रायमंड जंक्शन से डिपार्च हुई है।